हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, सर्दियाँ आ चुकी है और सर्दियों के आने से बच्चों का कितना खास ख्याल रखा जाता है ये आप सभी अच्छे से जानते हो। सर्दियों के आने से बच्चों में सर्दी, ज़ुकाम, खांसी इस तरह की आम समस्या देखने को मिलती है। इसीलिए दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे तेल के बारे में बताने वाली हूँ जिससे कि अगर आप बच्चे की मालिश रोज़ाना करोगे तो आपके बच्चे को सर्दी नहीं लगेगी, बच्चा सर्दी ज़ुकाम से पूरी ठंडी भर बचा रहेगा। दोस्तों, इस तेल को बनाने के लिए आपको इस्तेमाल करना है सरसों के तेल का। सरसों का तेल की तासीर गर्म मानी जाती है, जिसकी वजह से ठंडी के मौसम में बच्चों की मालिश इस तेल से करनी चाहिए। सरसों के तेल को आप अच्छे से गैस पे रखे गर्म कीजिए। 3 से 4 बड़े चम्मच आप सरसों का तेल ले सकते हैं। इसके बाद जब तेल गर्म हो जाए तब आप इसमें लहसुन मिलाइए। तेल में लहसुन डालने के बाद इसे आपको हल्का लाल होने तक पकाना है। जब लहसुन हल्का लाल हो जाए, इसके बाद आपको 2 चम्मच अजवाइन इसी तेल में डालनी है। लहसुन और अजवाइन डालने के बाद 1 चम्मच की मदद से इन दोनों चीज़ों को तेल में अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब दोस्तों, तेल में अजवाइन और लहसुन को आप हल्का लाल होने तक अच्छे से पकाइए। कुछ ही देर में आप देखोगे कि लहसुन और अजवाइन पूरी तरह से तेल में पक गई है। जब लहसुन अच्छे से पक जाए तब आप गैस बंद कर दीजिए और तेल ठंडे होने के बाद इस तेल को छान लीजिए। अब दोस्तों, इस तेल को आप स्टोर करके रख सकते हो। ये तेल ख़राब नहीं होती है। जब भी आपको अपने बच्चे की मालिश करनी हो, इस तेल को हल्का गुनगुना गर्म करें और इससे बच्चे की मालिश करें। ये तेल बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इस तेल से अगर बच्चे की मालिश आप पूरी सर्दी भर करोगे तो आपके बच्चे को सर्दी, ज़ुकाम, खांसी इस तरह की कोई भी परेशानी नहीं होगी। और ये तेल ख़राब भी नहीं होता है, तो आप इसे स्टोर करके काफ़ी दिनों तक रख सकते हो। रोज़ाना एक बार इस तेल से बच्चे की मालिश ज़रूर करें। ये तेल बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा है। बच्चे को नहलाने के 1 घंटे पहले इस तेल से बच्चे की मालिश कर दें और मालिश करने के 1 घंटे के बाद बच्चे को गुनगुने पानी से नहला दें। यकीन मानिए दोस्तों, आपके बच्चे को सर्दी, ज़ुकाम, खांसी इस तरह की कोई भी परेशानी पूरी ठंडी भर नहीं होगी। दोस्तों, उम्मीद है आज की छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही एक छोटा सा लाइक वीडियो को कर दें। थैंक यू।